वालेकुम जी। आज माशाल्लाह ये 6 to 7 डेज़ के मेरे पास हो गए हैं। अब मैं आपको इसकी ये हैंड फीड जो है आपके सामने बना रहा हूँ। इनकी हैंड फीड जो है ये थिक होती जाएगी डे बाय डे, ठीक है, ताकि इनमें जो है हम न्यूट्रिशंस की जो है कमी ना रहे। तो गर्म पानी जो है वो आपने इसमें डालना है। इसमें जो आपने बस एक चीज़ का ये ख्याल रखना है कि आपने इनको फीड करवानी ही तब है जब इसकी जो पिछली फीड है वो ये डाइजेस्ट कर चुके हो, ठीक है। अदरवाइज जो है ये आपके लिए बड़ा ज़्यादा प्रॉब्लम जो है क्रिएट कर देंगे। अब इसमें हम जॉनसन जो है ये इसमें करेंगे ऐड, और ग्राइव वाटर जो है 9.5 का ये हम ऐड करेंगे, तकरीबन हाफ कैप। और अब हम इसके बाद इसको अच्छे तरीके से अब हमने इसको ये मिक्स करना है। माशाल्लाह ये हमारे चीक्स हैं। अब आप ये देखें इनके ग्रीन फेदर्स जो है वो भी आना स्टार्ट जो है ये हो रहे हैं, ये देखें। और इसका भी माशाल्लाह अब जो है ये 1-2 दिन के अंदर अंदर ये जो है ये स्टार्ट हो जाएगा। लेकिन एक चीज़ का बस आपने ख्याल रखना है कि इनका जो है जो इनकी पिछली फीड है ये देखें वो टोटल तौर पे डाइजेस्ट हुई हो, ये देखें, ठीक है। इसकी भी जब तक वो पिछली फीड है आपने इसको दोबारा फीड नहीं करवानी, ये चीज़ का आपने ज़रूर ख्याल जो है ये रखना है। जी ये ये देखें इस हैंड फीड को हमने जो है इतना हमने ये थिक रखा है, ठीक है। ये देखें इतना हमने इस हैंड फीड को ये थिक जो है ये हमने करना है। और इसका जो टेम्परेचर है वो आपने ये चेक करना है, ना ये ज़्यादा ठंडी हो ना ये बहुत ज़्यादा गर्म हो, जस्ट लाइक कोजी सी हो, तो तब आपने इसको ये फीड करवानी है। जी ये माशाल्लाह देखिए अब इनको हम ये हैंड फीड कराएंगे। ये इनको अब इतनी आदत हो चुकी होती है कि ये आपसे फौरी तौर पे ये हैंड फीड मांगना स्टार्ट हो जाते हैं। देखिए ये हम इन्हें एक एक सिरिंज जो है ये हम इनको करवाएंगे। जी ये दूसरा चिक है माशाल्लाह, ये देखिए। इसके आप जैसे ही वो करेंगे ये फौरी तौर पे इसको अंदर जो है ये खींच लेगा। ये हैंड फीड के बाद अब इनको इंशाल्लाह आफ्टर 6 आवर्स जो है हम इनको दोबारा ये हैंड फीड जो है ये करवाएंगे इंशाल्लाह। तो ये इंशाल्लाह इनकी मैं ये वीडियोस यहाँ पे रेगुलर अपलोड कर रहा हूँ ताकि आपको मैं बेहतर और तरीके से ये गाइड कर सकूँ। तो होपफुली ये वीडियो आपके काम आएगी, तो इसको ये लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। ओके गाइस, अल्लाह हाफिज़।